मिस्टर सूरज, प्लीज पिक अप द कॉल। सूरज जी, किसी ने आपको दिल से कॉल लगाया है। अगर आपके पास थोड़ा सा समय हो तो प्लीज उसका कॉल उठाएं और बात करें। मिस्टर सूरज, कोई आपको दिल से याद कर रहा है, आपसे बहुत जरूरी काम है तो आपके पास कॉल लगा रहा है। सूरज जी, प्लीज पिक अप द कॉल। मिस्टर सूरज, प्लीज पिक अप द कॉल। सूरज जी, प्लीज अपना कॉल उठाएं और जानें कि आपसे बात करना है उसे। सूरज जी, कोई आपको कॉल कर रहा है, प्लीज उसका कॉल उठाएं और बात करें।